भाई मंजीत पक्षियों के लिए पानी डालते हुए और साफ़ करते हुए दिखाते हैं आपको। देखिए कितना गंदा है। ये कल बहुत गंदा था, मैंने साफ़ कर दिया इसको। आज फिर से साफ़ करते हैं इसको, साफ़ सुथरा पानी डालते हैं। आप भी कर्म और पालन करते रहें। पशु पक्षी बेचारे पानी पी लेंगे तो क्या बिगड़ जाएगा। तो आप साफ़ सुथरा करके रोज़ पानी डालें। अगर आपके घर में ना हो ऐसे बर्तन तो किसी मटके वुटके में डाल दीजिए फोड़ के, ताकि आपको पुण्य मिले। बेचारे पशु देख कैसे प्यासे हो रहे हैं। वो रे देख, मैं पानी भर रहा हूँ तो ये बेचारे इधर आ गए। अब हमारे पानी से भी पियेंगे। कितना साफ़ पानी है। आप भी ऐसे साफ़ रखें।